अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आई होप यू गाइस आर ऑल फाइन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। हैप्पी संडे, क्योंकि आज संडे है और हर संडे हम लोग जाते हैं दो दरिया। तो अभी भी हम दो दरिया ही जा रहे हैं। मेरे साथ मुनीर है। मुनीर चालिया पानी लेकर आ रहा है, तो हम यहाँ से निकलते हैं। इस टाइम हम तौहीद कमर्शियल में हैं और हम हर संडे की तरह अपनी लोकेशन पर जाएंगे और वहाँ अपने चाहने वालों से मुलाकात करेंगे। जो भी मुझसे मिलना चाहता हो, मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी, उसमें भी मैंने बताया था कि मैं दो दरिया किस लोकेशन पर आता हूँ। जिन्हें नहीं पता, मैं आज ये व्लॉग बना रहा हूँ। इस व्लॉग में मैं बताऊँगा कि मैं हर संडे दो दरिया किस लोकेशन पर आता हूँ। तो जिसने भी मुझसे मिलना हो वो 5 बजे से लेकर 7 बजे तक मुझसे वहाँ आकर मिल सकता है। तो वीडियो में रहिएगा हमारे साथ, देखते हैं आज का दिन कैसे गुजरता है। तो इस कमर्शियल में हम लोग इस टाइम रवानगी है। यहाँ से तकरीबन 20 मिनट का सफ़र है। स्लो जाएंगे। दो दरिया पहुँच चुके हैं अपनी लोकेशन पर। माज़रत ख्वाह हूँ कि मैं आपको रास्ते का वीडियो बना के नहीं दिखा सका। रास्ते की सॉरी, दो दरिया नहीं है, फेस 8 है। गाड़ी का लुक चेक करें, सिर्फ थोड़ी सी डाउन हो जाएगी, गाड़ी लुक में आ जाएगी। बॉडी किट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी गाड़ी को। एक स्पॉइलर लगने की देर है और एक सनशेड यहाँ पर लगता है। बस 2 चीज़ों की देर है। उसके बाद गाड़ी रेडी है। इसी महीने में इंशाल्लाह इसको कंप्लीट रेडी करना है। बूफर भी लगवाना है, ले आया हूँ, मगर अभी लगवाया नहीं है। कल लगवाएंगे इंशाल्लाह। ये गाड़ी का लुक है। जी, तो हम लोग अपनी लोकेशन पर पहुंच गए हैं। ये है कराची का समंदर। और पंजाब में जो मेरी वीडियो देख रहे हैं पंजाब से, जिन्होंने कराची का समंदर नहीं देखा, मैं उन्हें आज कराची का समंदर भी दिखा देता हूँ। सामने कराची का समंदर है। मैं आपको करीब जाके दिखाता हूँ ज़रा। जी, तो ये है कराची का समंदर, जो कि इस टाइम बिल्कुल शांत हुआ है। सामने हमारी लोकेशन है। सामने मेरा भाई खड़ा हुआ है मुनीर। और यह है कराची का समंदर। अच्छा, कमेंट में आप लोगों ने मुझे बताना है कि समंदर आपको लग कैसा रहा है, लगा कैसा है समंदर। मैं बैठ जाता हूँ सर। अच्छा, हम लोग जब भी यहाँ पर आते हैं, मगर हम समंदर पर नहीं जाते, क्योंकि हम लोग तो यहीं के रिहायशी है, इसलिए हमें समंदर इतना पसंद नहीं है। आकर बचपन में यहाँ आकर शौक़ पूरे कर लिए थे। ये गाड़ी वाला आ रहा है, मैं उसकी वीडियो दिखाता हूँ। अभी घुमाएगा, अभी घुमाएगा, अभी घुमाएगा, घुमाएगा घुमाएगा घुमाएगा। ये ब्रेक मारी। यहाँ पर लोग गाड़ियाँ नीचे ले आते हैं और वो समझते हैं कि यहाँ आकर इन्होंने पता नहीं कौन सा कमाल कर दिया, मगर उनको पता नहीं है यहाँ गाड़ी उतार कर उन्होंने सबसे बड़ी बेवकूफ़ी की होती है। अक्सर यहाँ पर गाड़ियाँ जो है वो समंदर में धंस जाती हैं, और एक दफ़ा समंदर में धंस जाती है तो वो समंदर बिल्कुल अपनी तरफ खींच लेता है गाड़ियों को। अच्छा, मुझे आप लोगों ने कमेंट करके बताना है कि किस किस ने कराची का समंदर नहीं देखा था अब तक, और किस किस की ख्वाहिश है, कौन कौन चाहता है कि वो कराची आकर कराची का समंदर देखें। काफ़ी यानी कि गहरा है, छलांग नहीं मार सकता मैं। नीचे जाने के लिए हमें आगे से नीचे जाना पड़ेगा, लेकिन हम नीचे नहीं जा रहे क्योंकि हमारे जूते और पाँव गंदे हो जाते हैं।
बाकी ये था कराची का समंदर। गाड़ी आई थी हमारे पास करोला इंडस, उसमें भी एग्जॉस्ट लगा हुआ है, उसका भी मैं आपको साउंड चेक करवाता हूँ कैसा साउंड है इसका। समझदार है, खुद ही स्टार्ट कर दी। हाँ देखिए, बस बस बस। करोला इंडस। क्या नाम है आपका? उस्मान भाई, आपकी गाड़ी है ये? और आपका नाम? एजाज। एजाज। और आपका? साद। ये भाई हमसे दो दरिया पर आकर मिले। दो दरिया ये ना? दो दरिया सी भाई हमसे आकर मिले इन्होंने भी। हम उमर भाई के 27 इंजन देखने के लिए आए थे, लेकिन उमर भाई ने बताया नहीं हमें। चले, थैंक यू सो मच। है तो आप सबकी मोहब्बत है। अच्छा, दोनों गाड़ी हम लोग ने लगा दी है साथ। अभी दोनों गाड़ियों का एक साथ आपको साउंड टेस्ट करवाते हैं। मुनीर स्टार्ट कर गाड़ी। उसका नाम क्या है भाई का? उस्मान। उस्मान अभी देखियो थोड़ा एक्सीलेटर है। हाँ दे, तू भी दे। पटाखा भी बाहर। थोड़ा और दे मुनीर। ये कितनी सीसी है? ये भी 13। बस बस, सेट है सेट है सेट है सेट है। अच्छा, ये भी 1300 सीसी और ये भी 1300 सीसी है। इसमें स्मॉल साइज का एग्जॉस्ट लगा हुआ है, मैंने मीडियम साइज का लगाया हुआ है। वीडियो में आप लोगों को एग्जॉस्ट का साउंड इतना कुछ ख़ास फील नहीं हो रहा होगा, क्योंकि सी साइड थी वो, वहाँ पर हवा बहुत तेज़ चलती है और मैंने वीडियो भी ज़रा दूर से बनाई थी। और यही था हमारा आज का व्लॉग। घर से फ़ोन आ गया है, बुलावा आ गया घर से, हम जा रहे हैं घर पर। और आज का व्लॉग करते हैं यहीं पर ख़त्म। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।